अगर आपको या आपके बच्चे को बार बार खांसी होती है, खासकर रात में, तो इसे सिर्फ मौसम या वायरल समझकर नजरअंदाज मत कीजिए। ये अस्थमा का शुरुआती संकेत हो सकता है। अस्थमा के लक्षण हर व्यक्ति में अलग हो सकते हैं। कुछ लोगों में सिर्फ खांसी होती है, जबकि कुछ में सांस लेने में तकलीफ होती है। ये लक्षण कभी कभी आते हैं और फिर ठीक भी हो जाते हैं, लेकिन बार बार लौटना अस्थमा की ओर इशारा कर सकता है। अगर ये लक्षण बार बार हों, व्यायाम करने पर बढ़ें, रात में जगाएं या हर मौसम बदलने पर दोहराएं, तो पल्मोनोलॉजिस्ट से सलाह लें। सही जांच से अस्थमा की पहचान की जा सकती है। अस्थमा को जितनी जल्दी पहचाना जाए, उसे नियंत्रित करना उतना ही आसान होता है। मैं हूं डॉक्टर कलीम खान। अगली वीडियो में जानेंगे कि अस्थमा अटैक के दौरान शरीर के अंदर क्या होता है। पुल्मो केयर को फॉलो करना न भूलें।